सभी श्री रामचरितमानस कथा प्रेमियों को जय सिया राम। राम राम। जय हनुमान। श्री रामचरितमानस बालकांड दोहा नंबर 160 से 163 तक पढ़कर सुना रहे हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सपोर्ट करें। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजिर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम जय जय राम। प्रसंग है राजा प्रताप भानु कपटी मुनि। कपट बोर बानी मृदुल, बोले हो जुगत समेत। नाम हमारे भिखारी, अब निर्धन रहित निकेत। वो कपट में डुबोकर बड़ी युक्ति के साथ कोमल वाणी बोला, अब हमारा नाम भिखारी है, क्योंकि हम निर्धन और अनिकेतन घर द्वार हीन हैं। कह नपजे विज्ञान निधाना, तुम सारिखे गलित अभिमाना। सदा रहें अपनो दुराए, सब विध कुशल कुबेश बनाए। राजा ने कहा, जो आपके सदृश विज्ञान के निधान और सर्वथा अभिमान रहित होते हैं, वे अपने स्वरूप को सदा छिपाए रहते हैं, क्योंकि कुबेश बनाकर रहने में ही सब तरह का कल्याण है। प्रकट संत वेश में मान होने की संभावना है और मान से पतन की। तेहि ते कहें संत सुति टेरे, परम अकिंचन प्रिय हरे केरे। तुम समय अधन भिखारे अगेहा, होत विरंच शिवै संदेहा। इसी से तो संत और वेद पुकार कर कहते हैं कि परम अकिंचन, सर्वथा अहंकार, ममता और मान रहित ही भगवान को प्रिय होते हैं। आप सरीखे निर्धन, भिखारी और गृहहीनों को देखकर ब्रह्मा और शिव जी को भी संदेह हो जाता है कि वे वास्तविक संत हैं या भिखारी। जोशी सोशी तब चरण नमामि, मुँह पर कृपा करें अब स्वामी। सहज प्रीत भूपति कय देखी, आप विषय विश्वास विषेखी। आप जो हो सो हो, अर्थात जो कोई भी हो, मैं आपके चरणों में नमस्कार करता हूँ। स्वामी, अब मुझ पर कृपा कीजिए। अपने ऊपर राजा की स्वाभाविक प्रीत और अपने विषय में उसका अधिक विश्वास देखकर। सब प्रकार राजहि अपनाए, बोले हो अधिक स्नेह जनाए। सुन सती भाव कहो महिपाला, यहाँ बसत बीते बहु काला। सब प्रकार से राजा को अपने बस में करके अधिक स्नेह दिखाता हुआ वो कपट तपस्वी बोला, हे राजन, सुनो, मैं तुमसे सत्य कहता हूँ, मुझे यहाँ रहते बहुत समय बीत गया है। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजिर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम जय जय राम। अब लगी मोहि न मिलो को, मैं न जनाऊँ काहू। लोक मान्यता अनल सम, कर तप कानन दाऊ। अब तक न तो कोई मुझसे मिला और न मैं अपने को किसी पर प्रकट करता हूँ, क्योंकि लोक मान्यता प्रतिष्ठा अग्नि के समान है, जो तप रूपी वन को भस्म कर डालती है। तुलसी देख सुबेशु, भूलहि मूढ़ न चतुर नर। सुंदर के हैं पेखु बचन, सुधा समय असन यही। तुलसीदास जी कहते हैं,
सुंदर वेश देकर मूढ़ नहीं, मूढ़ तो मूढ़ ही है। चतुर मनुष्य भी धोखा खा जाते हैं। सुंदर मोर को देखो, उसका वचन तो अमृत के समान है और आहार सांप का है। ताते गुपुत्र रहो जग माही, हर तज किमपि प्रयोजन नाही। प्रभु जानत सब बिनहि जनाए, कहो कवन सिद्धि लोक रिझाए। कपटी तपस्वी ने कहा, इसी से मैं जगत में छिप कर रहता हूँ। श्री हरि को छोड़कर किसी से कुछ भी प्रयोजन नहीं रखता। प्रभु तो बिना जनाए ही सब जानते हैं। फिर कहो, संसार को रिझाने से क्या सिद्धि मिलेगी। तुम सुच सुमत परम प्रिय मोरे, प्रीत प्रतीत मोहि पर तोरे। अब जो तात दुरावहु तू ही, दारुण दोष घटे अति मोहि। तुम पवित्र और सुंदर बुद्धि वाले हो, इससे मुझे बहुत ही प्यारे हो। तुम्हारी भी मुझ पर प्रीत और विश्वास है। हे तात, अब यदि मैं तुमसे कुछ छिपाता हूँ तो मुझे बहुत ही भयानक दोष लगेगा। जिम जिम तापस कथहि उदासा, तिम तिम न पहि उपज विश्वासा। देखा सबस कर्म मन बानी, तब बोला तापस बग ध्यानी। ज्यों ज्यों वो तपस्वी उदासीनता की बातें करता था, त्यों त्यों ही राजा को विश्वास उत्पन्न होता जाता था। जब उस बगुलों की तरह ध्यान लगाने वाले कपटी मुनि ने राजा को कर्म, मन और वचन से अपने बस में जाना, तब वो बोला, नाम हमार एक तनु भाई, सुन नप बोल्यो पुन सिरुनाई। कहो नाम कर अर्थ बखानी, मोहि सेवक अति आपन जानी। हे भाई, हमारा नाम एक तनु है। ये सुनकर राजा ने फिर सिर नवाकर कहा, मुझे अपना अत्यंत अनुरागी सेवक जानकर अपने नाम का अर्थ समझाकर कहिए। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहुष दशरथ अजुर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। आदि सृष्टि उपजी जबहि, तब उत्पत्ति भय मोर। नाम एक तन हेत तेहि, देह न धरी बहोर। कपटी मुनि ने कहा, जब सबसे पहले शेष उत्पन्न हुई थी तभी मेरी उत्पत्ति हुई थी। तब से मैंने फिर दूसरी देह नहीं धारण की, इसी से मेरा नाम एक तनु है। जन आचरजु करहु मन माही, सुत तप ते दुर्लभ कछु नाही। तप बल ते जग सजहि विदाता, तप बल विष्णु भये परिताता। हे पुत्र, मन में आशय मत करो, तप से कुछ भी दुर्लभ नहीं है। तप के बल से ब्रह्मा जगत को रचते हैं, तप के ही बल से विष्णु संसार का पालन करने वाले बने हैं। तप बल शंभु करें संहारा, तप ते अगम न कछु संसारा। भयो न पहि सुन अति अनुरागा, कथा पुरातन कह सुलागा। तप ही के बल से रुद्र संहार करते हैं। संसार में कोई ऐसी वस्तु नहीं है जो तप से न मिल सके। ये सुनकर राजा को बड़ा अनुराग हुआ। तब वह तपस्वी पुरानी कथाएं कहने लगा। कर्म धर्म इतिहास अनेका, करहि निरूपण बिरत विवेका। उद्भव पालन प्रलय कहानी, कहे से अमित आचरज बखानी। कर्म, धर्म और अनेकों प्रकार के इतिहास कहकर वो वैराग्य और ज्ञान का निरूपण करने लगा। शिष्य की उत्पत्ति, पालन, स्थिति और संहार, प्रलय की अपार आशय भरी कथाएं उसने विस्तार से कही। सुनि महीप तापस बस भयउ, आपन नाम कहन तब लहयो।
कहता पसनप जानहु तू ही, कीनो कपट लाग बल मोही। राजा सुनकर उस तपस्वी के बस में हो गया और तब वह उसे अपना नाम बताने लगा। तपस्वी ने कहा, राजन, मैं तुमको जानता हूँ, तुमने कपट किया है, वो मुझे अच्छा लगा। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहुष दशरथ अजर विहारी। राम सिया राम जय जय राम। सुन महेश यस नीत जहाँ, तहाँ नाम न कहें नप। मोहि तोय परयत प्रीत, सोई चतुरता विचारि तब। हे राजन, सुनो, ऐसी नीत है कि राजा लोग जहाँ तहाँ अपना नाम नहीं कहते। तुम्हारी वही चतुराई समझकर तुम पर मेरा बड़ा प्रेम हो गया है। नाम तुम्हार प्रताप दिनेशा, सत्य केतु तो पिता नरेशा। गुरु प्रसाद सब जानहि राजा, कह नयापन जाने अकाजा। तुम्हारा नाम प्रताप भानु है। महाराजा सत्य के तुम्हारे पिता थे। हे राजन, गुरु की कृपा से मैं सब जानता हूँ, पर अपनी हानि समझकर कहता नहीं। देखतात तब सहज सुधाई, प्रीत प्रतीत नीत निपुनाई। उपजी परी ममता मन मोरे, कहूँ कथा निज पूछहि तोरे। हेता तुम्हारा स्वाभिमान, सीधापन, सरलता, प्रेम, विश्वास और नीति से निपुणता देखकर मेरे मन में तुम्हारे ऊपर बड़ी ममता उत्पन्न हो गई है। इसीलिए मैं तुम्हारे पूछने पर अपनी कथा कहता हूँ। अब प्रसन्न मैं संशय नाही, मांग जो भूप भाव मन माही। सुन सुवचन भूपति हर्षाना, गहि पद विनय कीन विधि नाना। अब मैं प्रसन्न हूँ, इसमें संदेह न करना। हे राजन, जो मन को भावे वही मांग लो। सुंदर प्रिय वचन सुनकर राजा हर्षित हो गया और मुनि के पैर पकड़कर उसने बहुत प्रकार से विनती की। कृपा सिंध मुनि दर्शन तोरे, चार्य पदारथ कर तल मोरे। प्रभु तथापि प्रसन्न बिलोकी, मांगी अगम बर हो अशोकी। हे दया सागर मुनि, आपके दर्शन से ही चारों पदार्थ अर्थ धर्म काम मोक्ष मेरी मुट्ठी में आ गए हैं। तो भी स्वामी का प्रसन्न देखकर मैं ये दुर्लभ वर मांगकर क्यों ना शोक रहित हो जाऊं। मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु दशरथ अजर विहारी। राम सिया राम जय जय राम। जरा मरण दुख रहित तनु, समर जिते जन को। एक छत्र रिपुहीन महे, राज कलप सत को। बोलो सियापद रामचंद्र की जय।